जूस के पैकेट को तोड़ने में कितने बिजली बम लगेंगे इसको देखने के लिए अपन एक बिजली बम से ट्राई करते हैं। एक बिजली बम लगा के जलाते हैं तो फिर एक बिजली बम से तो कुछ नहीं होता है, थोड़ी सी खरोच आती है। फिर हम दूसरे 2 बिजली बम लगा के फोड़ते हैं। 2 बिजली बम में उसका थोड़ी सी काला काला सा पड़ जाता है। तो इसके बाद हम 4 बिजली बम लगा के देखते हैं। 4 बिजली बम लगाते ही पैकेट फट जाता है पैकेट एक तरफ से काला पड़ जाता है। तो मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है। तो मैं पूरे के पूरे जितने भी बिजली बम होते हैं उन सबको लाइन से लगा देता हूँ। लाइन से लगाने के बाद लाइन से लगते हैं तो टाइम लगता है थोड़ा। लाइन से लगाने के बाद फिर मैं उनको बारूद डालता हूँ। बारूद से क्या है, एक साथ पूरे के पूरे बिजली बम जल सकते हैं। बारूद डालने के बाद मैं एक कागज़ लगाता हूँ क्या जिससे बारूद को आग लगा सकूँ। आग लगाता हूँ। आग लगाने के बाद आग लगाने से पूरे के पूरे बिजली बम एक साथ जलते हैं और पैकेट की स्टेज हो जाती है और पैकेट फट जाता है। बाय बाय।